हेलो एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग गाइस। सो गाइस अभी 12 बज रहे हैं और अभी मैं रोटी वोटी खाऊंगा। मतलब सुबह मैंने ब्रेकफास्ट अभी तक किया नहीं है, अभी ब्रेकफास्ट करेंगे गाइस। सो ब्रेकफास्ट के बाद भी मिलता हूँ। ओके, न्यू वीडियो गाइस अपलोड हो चुकी है आज की। मतलब आज का जो कल का व्लॉग है वो मैंने कर दिया था रात को ही और अपलोड भी हो चुकी है 11 बजे। सो गाइस जिसने उस वीडियो को नहीं देखा है मेरे चैनल पे जाके पहले उस वीडियो व्लॉग को देख लो, उसके बाद इस व्लॉग को देखना, या फिर इस व्लॉग को देखने के बाद उस व्लॉग को भी ज़रूर देखना। उस बंदे से मैं मिला हूँ कि नहीं मिला हूँ वो जाके उस वीडियो में ही जाके पता चलेगा गाइस। सो देखना जाके। ओके, आता हूँ। तो गाइस अभी अपन ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, ब्रेकफास्ट लंच दो भी बोलो। तो परांठे खा रहे हैं, परांठे है ये देखिए, परांठे हैं और गोभी की सब्जी है, गोभी और आलू की सब्जी, परांठे हैं। खाते हैं, खाने के बाद मिलता हूँ। बड़ा गजब का टेस्ट हो रहा है। सो हेलो गाइस, डे 2 में शूट कर रहा हूँ मैं। डे 1 पे तो कल एडिटिंग हो नहीं पाया, मतलब कल कुछ सियापा हो गया था। तो फिर आज डे टू में पूरा रिकॉर्ड करूँगा गाइस। और अभी मैं थोड़ी देर भाई का मुंबई कर निखिल भाई को, उनको तो जानते ही होंगे, तो उनका नोटिफिकेशन आया कि उनका व्लॉग आ गया है। तो फिर मैं उनका व्लॉग देख रहा हूँ अभी। फिर व्लॉग देख के खाना खा के मिलता हूँ। ओके, अभी चल रहा है निखिल भाई का वीडियो देख के, व्लॉग देख के मिलता हूँ। बाय द वे सौरभ जोशी व्लॉग्स जो जानते नहीं हैं, मतलब जो जानते होंगे वैसे ज़्यादातर देखने वाले, उनके दूसरे चैनल पे 1.1 मिलियन हो गए हैं। सो कॉन्गो सौरभ भाई, सौरभ वही देख रहा था मैं कि सो गाइस अपने भी 1K करा दो सब्स, 1K सब्स जल्दी जल्दी। तुम अच्छी खासी पार्टी करेंगे 1K होते ही, पूरा केक वेक काटेंगे। सो गाइस जल्दी 1K करा दो, सब्सक्राइब कर देना गाइस। सब्सक्राइब का बटन मेरे चैनल का देखो, सुजल के व्लॉग्स। सो गाइस सब्सक्राइब करके जाना चैनल को, क्लिक बेल आइकन कर देना। और यहाँ पे मेरे इंस्टाग्राम का भी देखो, इंस्टाग्राम का भी है। मिनट फोकस नहीं हो रहा कैमरा का, चलो छोड़ो, फोकस हो ही नहीं रहा। सो गाइस जल्दी जल्दी 1K सब्स, 200 सब्स करा दो। 1K सब्स की अच्छी खासी पार्टी रखेंगे। सबसे ज़्यादा ऊपर वाली छत में हूँ मैं अभी, यहाँ पे बहुत धूप भी है, हवा भी चल रही है। पीछे आपको मेट्रो स्टेशन दिख रहा होगा, मेट्रो जा रही है वहीं से। फिर गाइस यहीं पे आज तो मस्त यहीं पे धूप सेकने का मिलेगा। थोड़ी देर बाद नीचे जाऊँगा, खाना वाना खा लिया मैंने, लंच कर लिया है दोपहर का। तो फिर गाइस अभी यहीं पे थोड़ा सा धूप सेकता हूँ और ट्राई करता हूँ आपको टाइम लैप्स देने की। मतलब हवा की वजह से शायद से मेरा आवाज़ नहीं आ रहा होगा, हवा का अगर प्रॉब्लम है तो सॉरी, कोई बात नहीं, चलता है। एक अच्छा सा माइक लूँगा, सपोर्ट करते रहो। माइक लूँगा और फिर माइक लगवा दूँगा कैमरे पे। ओके, गेड़ी मारने आऊँ पार्क की साइड ही, ये आ रहे हैं दोस्त, थोड़ी देर में घूमेंगे थोड़ा सा इसी जगह में, थोड़ा सा देख रहे हैं इसी। देखो भाई छोटा सा पार्क है बिल्कुल बगल में ही, ये आ रहा है बंदा दोस्त। चल अभी ये मेरा दोस्त है शिवम। ये आवाज़ नहीं आ रही होगी आपको। ओहो ये देखो गाइस, ये देखो मेरा दोस्त, बड़ा हरामी हो बेटा। बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में,
अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत। अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। सहनी हमें सजा है, हम हैं बाजारों के, सबकी नजर यहाँ है, हर चीज राज है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत। अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए, हम नहाए हम नहाए। ऐसी जीत छिप छिपाए, ऐसी जीत हम न पाए। ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए, हम नहाए हम नहाए। ऐसी जीत छिप छिपाए, ऐसी जीत हम न पाए। ऐसी जीत ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए। ऐसी ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए। तो गाइस घर आ चुका हूँ मैं, और वीडियो तुमने देख ली होगी। यहाँ तक अगर देखी है तो लाइक करे बिना जाना मत, लाइक करके जाना गाइस। और जो भी चैनल पे नया है वो सब्सक्राइब करके जाना चैनल को। सो गाइस आज के ब्लॉग को करता हूँ यहीं पे एंड, भी एडिटिंग करने के लिए बैठूँगा। ओके बाय। तुम रह सकी तो रबा है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत। अब चाहे